So after auscultation of the heart, next topic is heart sounds. Heart sounds is very important exam point of view. Auscultation of the heart भी आपके पास important है, वो भी याद रखिएगा. तो लिखिए जी हेडिंग दे दें आप लोग हार्ट साउंड्स. अगर हार्ट साउंड्स की बात करते हैं ना तो इसमें याद रखिएगा पहले तो लिखें जी नंबर 1 पॉइंट फिजियोलॉजिकली हार्ट साउंड्स इज प्रोड्यूस. नंबर 1 पॉइंट फिजियोलॉजिकली फिजियोलॉजिकली logically heart sound produce heart sound produce हाँ जी due to closure of due to closure ये जो वर्ड है ना ये बड़ा इंपॉर्टेंट है. ड्यू टू क्लोजर ऑफ ऑफ different different wall in the heart of different wall in हार्ट. तो ये तो आप लोगों ने एक तरह से इसकी जो है ना डेफिनेशन याद रखनी है. हेडिंग दे दीजिए टाइप्स ऑफ द हार्ट. हाँ हेलो. नंबर 2 पे हेडिंग दे नंबर 2 टाइप्स ऑफ हार्ट साउंड. हार्ट साउंड की जो टाइप्स हैं अगर उनकी बात करें तो वो याद रखिएगा आपके पास लिखे हार्ट साउंड्स कैन बी नॉर्मल कैन बी अबनॉर्मल. हार्ट साउंड्स कैन बी normal and abnormal normal heart sound. First of all, right here normal heart sounds. So types of the heart sounds can be normal and can be abnormal. So right here first of all normal heart sounds. Number 1 normal heart sounds. S1 and S2 is a normal heart sound. S1 heart sound and second is S2 heart sound. These are the normal heart sound. But occasionally there may be S3 heart sound. But occasionally maybe S3 heart sound. This is also important. Okay, next S4 always pathological heart sound. After normal heart sound, number 2 abnormal heart sounds. Abnormal heart sounds S3 S4 next snap click then click arterial click for example, and then is pericardial rub knock and pericardial rub and pericardial knock. After that murmurs, very important. मर्मर एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. हम इंशाल्लाह इनको डिस्कस करेंगे डिटेल्स में. ये सारे के सारे नॉर्मल हार्ट साउंड और नॉर्मल हार्ट साउंड. तो सबसे पहले तो हम डिस्कस करेंगे जी आपके पास S1 हार्ट साउंड. तो हेडिंग दे जिसको हम वन बाय वन अब हम इनको डिस्कस करेंगे. तो सबसे पहले नंबर 1 आपके पास है S1 हार्ट साउंड. S1 हार्ट साउंड
तो अब यहां से भी एमसीक्यूज आपके पास जो होंगे उनको हम हाईलाइट करेंगे, याद रखिएगा। नंबर 1 लिखें, S1 हार्ट साउंड आपके पास एक सिस्टोलिक फेज है में आता है आपके पास। नंबर 1 पॉइंट इसका क्या है, ये आपके पास किस में आता है, सिस्टोलिक फेज। रिकॉल करें, मैं बस चीजें रिकॉल करवाऊंगा, कार्डियक साइकिल को रिकॉल करके देख लें, वहां पे उसके फेजेस की बात की थी हमने, और सिस्टोलिक फेज में आपके पास कौन सा S1 हार्ट साउंड। फिर याद रखिएगा नंबर 2 जो पॉइंट आप लोगों ने यहाँ पे इसका मेंशन करना है, देखिए S1 हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस, S1 प्रोड्यूस, S1 प्रोड्यूस ड्यू टू क्लोजर ऑफ, ड्यू टू क्लोजर, ड्यू टू क्लोजर ऑफ जनरली राइट mitral valve, mitral valve and left, हाँ जी, and left tricuspid valve, लेफ्ट ट्राइकस्पिड वॉल। तो ये आपने पॉइंट याद रखना। अच्छा जी, S1 हार्ट साउंड प्रोड्यूस ड्यूरिंग द, एक तो ये एमसीक्यूज है, ये भाई एमसीक्यूज है, ठीक है, और एक ये एमसीक्यूज है आपके पास। S1 हार्ट साउंड, S1 जनाबेली प्रोड्यूस, प्रोड्यूस प्रोड्यूस ड्यूरिंग, ड्यूरिंग आइसोवॉल्यूमेट्रिक, आइसोवॉल्यूमेट्रिक, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन फेज, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन फेज। तो ये आपके पास सेकंड, अगर आपसे कोई पूछे कि which of the following heart sound produced during the closure of right and left right mitral valve and left tricuspid valve, तो आपके पास कौन सा होगा, S1 हार्ट साउंड। अगर आपसे कोई पूछे कि which of the following heart sound produced during the isovolumetric contraction phase, फिर भी कौन सा है, S1 हार्ट साउंड। तो ये तो पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए। अच्छा, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन फेज को आपने, इसका सेकंड नेम क्या था, हाँ जी बताए ना यार, इसका सेकंड नेम था आपके पास अर्ली सिस्टोल। क्या था, अर्ली सिस्टोल। तो ये भी आप लोगों ने इसकी बात की थी, ठीक हो गया। उसके बाद लिखे नंबर 2, नंबर 3 इसका जो पॉइंट आपने मेंशन करना है, लिखे लोडेस्ट एट S1, लोडेस्ट एट, हाँ जी, लोडेस्ट एट माइट्रल एरिया। और माइट्रल एरिया आपके पास कौन सा एरिया, हाँ जी, लेफ्ट साइड पे 5th इंटरकॉस्टल स्पेस है, अवे 10 सेंटीमीटर फ्रॉम द स्टर्नल। तो ये भी आप लोगों को वहां पे मतलब कि ज्यादा पता होना चाहिए, ठीक होगा जी। अब उसके बाद S1 हैज, याद रखिएगा इसकी कंपोनेंट्स, लिखे कंपोनेंट्स ऑफ S1 हार्ट साउंड, कंपोनेंट्स ऑफ, कंपोनेंट्स ऑफ S1 हार्ट साउंड। अगर S1 हार्ट साउंड के कंपोनेंट की मैं बात करूं ना, तो याद रखिएगा इसके दो कंपोनेंट्स हैं। इसके जो कंपोनेंट्स हैं इसमें लिखे मेजर कंपोनेंट माइट्रल वाल है, मेजर कंपोनेंट, मेजर कंपोनेंट जनाबली माइट्रल है, माइट्रल वाल, ठीक होगा जी। और दूसरे पे याद रखिएगा, और इसके अलावा आपके पास इसका जो कंपोनेंट है वो कौन सा है, वह जी ट्राइकस्पिड वाल, ठीक होगा। ये इसके दो कंपोनेंट है। लिखे स्प्लिटिंग ऑफ S1 हार्ट साउंड्स अनकॉमन। उसके बाद ये सारे के सारे इसके नॉर्मल फिजियोलॉजी के पॉइंट्स में लिखवा रहा हूं। तो स्प्लिटिंग ऑफ S1 हार्ट साउंड अनकॉमन, ये आपके पास क्या है जी, अनकॉमन है, ये आपने पॉइंट याद रखना है। फिर लिखे बेस्ट अस्कुलटेट्स S1 हार्ट साउंड, लिखे S1 हार्ट साउंड बेस्ट अस्कुलटेट, अस्कुलटेट ये आपको सही सुनाई मतलब कि देगा एट, हाँ जी, एपिक्स ऑफ द हार्ट, एपिक्स और मिट्रल, माइट्रल एरिया ऑफ हार्ट। तो ये आपने पॉइंट इसका याद रखना, जो एमसीक्यू से वो मैंने आपको बता दिया, ठीक होगा जी। उसके बाद लिखिए जी आप लोग, और ये जो आपके पास एरिया एपिक्स ऑफ द हार्ट या मिट्रल एरिया, ये आपके पास कौन सा 5th इंटरकॉस्टल स्पेस है,
और वे फ्रॉम द 10 सेंटीमीटर वे फ्रॉम द स्टर्नम। ये आप लोगों को पॉइंट पता। अच्छा, मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट ओपीडी में आपको ये पॉइंट पता होना चाहिए जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। याद रखिएगा कि रिलेशन विद S1 हार्ट साउंड रिलेशन विद करोटिड इंपल्स, लिखें S1 हार्ट साउंड रिलेशन विद कैरोटिड कैरोटिड इंपल्स के साथ इसका जो रिलेशन वो क्या है, ये आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है, अपनी ओपीडी के अंदर। याद रखिए S1 हार्ट साउंड S1 हार्ट साउंड बिफोर, हाँ जी, S1 हार्ट साउंड बिफोर करोटिड बिफोर कैरोटिड इम्पल्स। भाई करोटिड इम्पल्स से पहले आप लोग क्या करते हैं, सुनते हैं किसको, S1 हार्ट साउंड अस्कुलटेट बिफोर करोटिड इम्पल्स। करोटिड इम्पल्स से पहले आप कौन सा हार्ट सुनते हैं, S1 हार्ट साउंड। तो ये आपने पॉइंट इसका याद रखना, मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है। मतलब क्या कि जो करोटिड इम्पल्स है ना, ये आप जो फील करते हैं ना, इसके बारे में याद रखिएगा। करोटिड इम्पल्स फील, याद रखिएगा, एट मिड सिस्टोल। करोटिड इम्पल्स फील एट मिड सिस्टोल। जब आपके पास मिड सिस्टोल मतलब कि सिस्टोलिक फेज जो है उसका मिड में आ जाते हैं, तो फिर आप कौन सी पल्स फील करते हैं, करोटिड इम्पल्स। तो राइट करोटिड इम्पल्स जनाबे आप वहां पे थंब रखते हैं, ठीक हो गया। तो पता ये चला एक साइड पे राइट करोटिड इम्पल्स को ऊपर थंब रखते हैं, और फिर इसको सुनने से पहले आप कौन सा साउंड सुनेंगे, S1 हार्ट साउंड। ये पॉइंट आपका क्लियर है? एनी क्वेश्चन प्लीज। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है यार, ये काम पता होता है, ठीक है स्टूडेंट्स। अच्छा, अब उसके बाद लिखिए जी आप लोग अब नॉर्मेलिटी ऑफ द S1 हार्ट साउंड। ये तो आपके पास है फिजियोलॉजी यार, ये एक एमसीक्यूज है बस इसमें, दूसरा ये एमसीक्यूज है, तीसरी जो मैंने बात आपको बताई है वो आपके पास क्या है, बाकी क्लिनिकल के लिए आपके पास कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं। उसके बाद लिखें जी आप लोग एबनॉर्मेलिटी ऑफ S1 हार्ट साउंड। नंबर 2 जो इसका पॉइंट है वो लिख लें, abnormalities ऑफ S1 हार्ट साउंड। S1 हार्ट साउंड की कौन कौन सी abnormalities है उनकी बात कर लेते हैं। तो लिखें सबसे पहले आप लोग जी इसमें सॉफ्ट S1 हार्ट साउंड लिखें, सॉफ्ट S1 हार्ट साउंड। अब इसकी वजह क्या है अभी डिस्कस कर लेते हैं। या फिर आपके पास क्या हो सकता है, लाउड जनाबेली लाउड S1 हार्ट साउंड। और या फिर आपके पास क्या हो सकता है, वेरिएबल इंटेंसिटी। क्या हो सकती है जी, वेरिएबल इंटेंसिटी। तो ये आपने पॉइंट इसका याद रखना। अच्छा, अब इसमें क्या हमारे पास सिनेरियो है, सॉफ्ट S1 हार्ट साउंड में याद रखिएगा आपके पास क्या सिनेरियो है, इसके लिखे डिफरेंशियल डायग्नोज। कि भाई जिसमें आपको मतलब कि S1 हार्ट साउंड है कम सुनने को मिलेगा, मतलब आप लोग सुनना तो चाह रहे हैं लेकिन आपको क्या मिलेगा, कम सुनने को मिलेगा। तो ऐसे कौन कौन से डिफरेंशियल डायग्नोज है, लिखे ड्यू टू स्वीयर, हाँ जी, ड्यू टू स्वीयर माइट्रोवास्किनोसिस, स्वीयर माइट्रल वाल स्टीनोसिस। अगर किसी को जनाब अली स्वीयर माइट्रल वाल स्टीनोसिस है तो उसमें आपके पास क्या होगा, आपको ये सही तरह से साउंड सुनने को नहीं मिलेगा, ठीक हो गई। अब इसकी रीजन क्या है अभी मैं डिस्कस कर लेता हूं। फिर उसके बाद लिखेंगे आप लोग इसमें माइट्रल रिगर्जिटेशन में, माइट्रल रिगर्जिटेशन में आप लोगों को सॉफ्ट S1 हार्ट साउंड मिलेगा, रिगर्जिटेशन, ठीक होगा जी, माइट्रल रिगर्जिटेशन। अच्छा, फिर बात आ जाती है लोडर की, जो लोडर के डिफरेंशियल डायग्नोज है। तो भाई ये आपको किस किस में सुनने को मिलेगा, तो लिखे इसमें माइल्ड माइट्रल वाल स्टीनोसिस, माइट्रल वाल स्टीनोसिस। तो ये आपने पॉइंट याद रखना। ये लाउड S1 है ना जी, लाउड S1 हार्ट साउंड जिसमें आपको बहुत ज्यादा मतलब S1 हार्ट साउंड में, तो माइल्ड माइट्रल वाल स्टीनोसिस, ठीक है, LOU आएगा सर।
जी LO जी जी, ये लाउड S1 हार्ड साउंड। अच्छा, उसके बाद हमारे पास क्या है जी, वेरिएबल इंटेंसिटी। इसमें आप लोग और लिखे हैं, आपके पास आएगा जनाब अली टेकिकार्डिया। टेकिकार्डिया के अंदर आपको लाउड नहीं मिलेगा, ठीक है। तो टेकिकार्डिया, अगर किसी, और टेकिकार्डिया आपको पता ही है कि टेकिकार्डिया में पल्स आपके पास मोर देन 100 होगी। हाँ जी, तो मोर देन 100 आपके पास क्या होती है जी इसमें पल्स। तो ये भी आपने पॉइंट इसका याद रखना है। अच्छा जी, अच्छा मुझे अब ये बताएं कि भाई फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ ये दिस इज अ सिंपल फोर्चन ऑफ ह्यूमन हार्ट, ठीक है। या यार ये स्टोरी थोड़ी सी समझिएगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपके पास क्या था जी, हाँ जी, माइट्रल माइट्रल वाल, ठीक है। और इस माइट्रल वाल की जनाबेली बहुत ज्यादा क्या आपके पास हो चुकी है, स्टीनोसिस। हाँ जी, बहुत ज्यादा आपके पास क्या है, मतलब कि इस वाल की है स्टीनोसिस। भी स्टीनोसिस मतलब कैल्शियम की डिपोजिशन है, और अदर आपके पास मतलब कि डिफरेंट क्या है जी, हाँ जी, एक चीजों की क्या है, स्टीनोसिस है। अब वो मुझे ये उसकी वजह से इसने क्या किया, इसकी इस माइट्रल वाल की क्या हो चुकी है जी, नर्व। मेरा आपसे ये क्वेश्चन है डॉक्टर सामा, जब यहाँ से ब्लड आपके पास इधर आने की कोशिश करेगा, क्या आगे ये ब्लड मतलब कि जाएगा? नो सर। हाँ जी, क्या ये ब्लड आगे जाए? नो नो। सर। तो जब आगे मतलब कंप्लीटली ब्लड नहीं जाएगा, ब्लड यहाँ पे रहेगा, तो भाई हाँ ठीक है, बॉल अगर लेट्स सपोज ओपन होता भी है, तो देन इधर इतना प्रेशर नहीं होगा कि जो इस वॉल को क्या कर सके, क्लोज कर सके। ऐसे ही है ना। यस सर। तो जब वॉल ये क्लोज नहीं होगा तो क्या आपको कोई साउंड मिलेगा इतना? नो सर। नो। तो साउंड में पता ये चला कि भाई माइट्रल वॉल स्फीयर, माइट्रल वॉल की स्टेनोसिस में आपके पास क्या होगा, हाँ जी, साउंड सॉफ्ट होगा। फिर माइट्रल रिगर्जिटेशन, अगर माइट्रल रिगर्जिटेशन की बात कर लेते हैं, तो याद रखिएगा कि आपके पास जनाबेली, हाँ जी, मतलब क्या, सुन ले डॉक्टर साहब, अब यहाँ पे ब्लड है, ठीक है। मुझे एक बात है, माइट्रल रिगर्जिटेशन में ब्लड का क्या होता है जी, बैकफ्लो होगा। बैकफ्लो होगा। अब जब बैकफ्लो होगा, मुझे आपने ये बताना है कि भाई यहाँ से ब्लड, लेफ्ट एट्रियम से ब्लड आगे लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा? नो सर। नो। जब नहीं जाएगा ये तो आपस में, तो वॉल की कोलिजन यहाँ पे हो? नो सर। नो। तो इसमें भी आपके पास क्या होगा जी, सॉफ्ट सॉफ्ट। हार्ट साउंड। फिर लोअर हार्ट साउंड की अगर बात करें, माइल्ड माइट्रल वॉल की स्टेनोसिस की बात, अगर भाई यहाँ पे इतनी स्टेनोसिस नहीं है, मतलब क्या कि आपके पास वॉल की जो है ना 10% स्टेनोसिस है, तो अब यहाँ पे जब ब्लड आएगा, हाँ ठीक है, ब्लड जब यहाँ पे लेफ्ट वेंट्रिकल में आएगा, तो लेफ्ट वेंट्रिकल उस ब्लड को जब इजेक्ट करेंगे, तो ये वॉल क्लोज होंगे ना उस टाइम। यस सर। जब क्लोज होगा तो आपके पास क्या होगा, हाँ जी, लाउड आपको मतलब कि क्या मिलेगा, S1 हार्ट साउंड मिलेगा, ठीक होगा। फिर उसके बाद टेकिकार्डिया, टेकिकार्डिया में भी यही है कि आपके पास वहां लेफ्ट वेंट्रिकल की फीलिंग होगी, और जब आपके पास फीलिंग होगी तो ये बात क्लोज होगा, क्लोज होने से आपके पास लाउड S1 हार्ट साउंड आपको मिलेगा। तो ये आपको, अब वेरिएबल इंटेंसिटी में आपके पास क्या चीज है जी, देखें माइट्रल वाल की जो डिजीज आप लोग याद रखिएगा, रोमेटिक हार्ट डिजीज आप लोग पढ़ेंगे, रोमेटिक हार्ट डिजीज के अंदर आप लोगों के पास ये आते हैं। अब माइट्रल जो स्टेनोसिस है, ये माइल्ड भी हो सकती है, सीवियर भी हो सकती है, ये मॉडरेट भी हो सकती है। तो सीवियर आपके पास किस में है, हाँ जी, सॉफ्ट में, और जो लॉर्ड जो आपके पास मॉडरेट आपके पास माइल्ड है, वो किस में है जनाबेली, लॉर्ड S1 हार्ट साउंड प्रोड्यूस करती है। तो ये आपने पॉइंट इसका याद रखना। अच्छा, फिर बात आ जाती है जी इसकी वेरिएबल इंटेंसिटी की, इसके लिखे डिफरेंशियल डायग्नोसिस। इसकी डिफरेंशियल डायग्नोसिस में आपके पास क्या है, एएफ। एएफ, एएफ का मतलब आर्टीरियल, हाँ जी, फिब्रिलेशन, आर्टीरियल फिब्रिलेशन के साथ आ सकता है, और उसमें लिखे कंप्लीट हार्ट ब्लॉक। क्या आएगा आपके पास, कंप्लीट कंप्लीट हार्ट ब्लॉक, कंप्लीट हार्ट ब्लॉक। और कंप्लीट हार्ट ब्लॉक मीन इसको आप थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक भी एक तरह से कह सकते हैं, ठीक है। तो ये आपने पॉइंट याद रखने हैं। अच्छा जी, इसमें S1 में आपके पास जनाबेली लब की आवाज आती है, ठीक है, एक तरह से लब, ठीक हो गया। अब लब की आवाज, और ये भी आपने पॉइंट लास्ट पे याद रखा है। सो दिस इज ऑल अबाउट S1 हार्ट साउंड। एनी क्वेश्चन प्लीज? S1 हार्ट साउंड और एमसीक्यूज आप लोग के याद यहाँ से आते हैं, ठीक है। ये जो मैंने डिफरेंशियल डायग्नोसिस बताया है ना, ये एमसीक्यूज के लिए मैंने ये यहाँ से एमसीक्यूज है, ठीक है, इस पोर्शन से जो डिफरेंशियल डायग्नोसिस, ठीक है। ओके सर। ओके, नेक्स्ट प्लीज आगे लिखें S2 हार्ट साउंड। ये सारी फिजियोलॉजी और पैथोलॉजी हमने कंबाइन की है S1, और अब लिखते हैं जी, आगे बात करते हैं S2 हार्ट साउंड की। अच्छा, S2 हार्ट साउंड, नंबर 2 पे लिखें जी S2 हार्ट साउंड।
अगर S2 हार्ट साउंड की बात करें तो ये आपके पास किस फेज में आता था जी, बताएं ना। हाँ जी, डायसिस्टोलिक फेज में। यस सर। डायसिस्टोलिक फेज ऑलरेडी आप लोग जानते हैं। फिर जनाब अली आपके पास, हाँ जी, इसके बाद इसमें लिखे S2 हार्ट साउंड प्रोड्यूस ड्यू टू, एमसीक्यूज लिख लें जी। S2, हाँ S2 प्रोड्यूस मतलब ए बी वाल्व के क्लोजर से आपके पास S1 हार्ट साउंड आता है, ठीक है। S2 हार्ट साउंड प्रोड्यूस ड्यू टू, हाँ जी, प्रोड्यूस ड्यू टू क्लोजर ऑफ aortic, क्लोजर ऑफ aortic प्लस पल्मोनिक वाल्व, ठीक है। और इनको कंबाइनली क्या कहते हैं, सेमील्यूनर वाल्व, ऐसे ही है ना, दोनों को कंबाइनली क्या कहते हैं जी, सेमी हाफ ल्यूनर में चांद की तरह ल्यूनर वाल्व, ठीक है। तो ये भी आप लोगों ने पॉइंट इसके किए हुए। अच्छा, फिर लिखे S2 हार्ट साउंड प्रोड्यूस ड्यूरिंग विच फेज, एमसीक्यूज आएगा जी, ये आपको मैं एमसीक्यूज बता रहा हूं इसके, ठीक है। तो लिखे S2 हार्ट साउंड प्रोड्यूस जनाबेली ड्यूरिंग आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज, आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज। ये आपके पास आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज में जनाबली आपके पास क्या होता है, हाँ जी, प्रोड्यूस होता है। तो ये भी आपने पॉइंट याद रखना है, दोनों एमसीक्यूज पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आपके पास सेंटेंस। फिर इसके बाद आपके पास है अस्कुल्टेट वाया डायाफ्राम, इसको भी अस्कुल्टेट करते हैं वाया डायाफ्राम और उसको भी अस्कुल्टेट करते हैं वाया डायाफ्राम। आप लोगों को पता होगा, मैंने एक बात आप लोगों को बताई भी थी कि जनाब इंस्पिरेशन और एक्सपायरेशन के साथ ना, यस सर। ठीक। अच्छा, अब इसमें लिखे नंबर थर्ड पॉइंट जो आपने इधर मेंशन करना, लिखे S2 लोडेस्ट जनाबली एट, हाँ जी, लोडेस्ट एट लेफ्ट अपर स्टर्नल बॉर्डर, लेफ्ट अपर स्टर्नल बॉर्डर, ठीक हो गया। तो ये भी उसकी रीजन क्या है, क्योंकि आपको पता है कि जनाबली ए जो आपके पास एयोटिक वाल है ये किस साइड पे है, सेकंड इंटरकोस्टस पे, ऑन द राइट साइड। अभी आप लोगों ने थोड़ी देर पहले मतलब कि अस्कुल्टेशन साइट्स पढ़ी हैं, और जो पल्मोनी वाल है वो आपके पास कहां पे है, सेकंड इंटरकोस्टस पेज ऑन द लेफ्ट साइड है, नियर टू द स्टर्नम, ऐसे ही है ना। yes, तो इसलिए S2 हार्ट साउंड कहां पे होगा आपका, लोडेस्ट एट लेफ्ट अपर स्टर्नल बॉर्डर। तो ये आपने पॉइंट इसका याद रखना है। उसके बाद लिखें जी, इसमें हमारे पास क्या है, हाई पिच इसमें साउंड होता है। ये भाई आपके पास क्या है, हाई पिच, और जो S2 है S1 है वो भी हाई पिच आपके पास साउंड है। तो ये भी आप लोगों ने पॉइंट इसके साथ मेंशन कर लीजिएगा, S2 हाई पिच आपके पास एक तरह से क्या जी, साउंड है। उसके बाद लिखें नंबर 4 पे आप जो पॉइंट ऐड करेंगे इसमें, वो आप लोगों के पास क्या है जी, इसमें लिखें यूजुअल स्प्लिटिंग ऑफ S2 हार्ट साउंड कॉमन, लिखें यूजुअल इज अ टाइप, ये एक तरह के मतलब कि आपके पास क्या जी टाइप है, या इसको फिजियोलॉजिकल भी कहते हैं एक तरह, ठीक है। यूजुअल यहाँ पे फिजियोलॉजिकल कह लें, ठीक है। फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग जनाबेली ऑफ S2 इज कॉमन, ये आपके पास क्या है जी, कॉमन है, is a common during inspiration, during inspiration, ये तो आपने पॉइंट किया, ठीक है, during inspiration but S2 splitting जनाबेली आपके पास क्या होगी, स्प्लिटिंग disappear during expiration, एक्सपायरेशन के दौरान जनाबली ये क्या होगी, डिसअपीयर। तो ये आपने पॉइंट इसका याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, जो स्प्लिटिंग इंशाल्लाह इसको हम पढ़ेंगे S2 की जो स्प्लिटिंग्स है ना वो हम पढ़ेंगे। इसमें आपके पास फिजियोलॉजिकल है, इसमें आपके पास वाइड है, इसमें आपके पास फिक्स है, इसमें आपके पैराडॉक्सिकल है, इसमें आपके पास रिवर्सल है। तो ये आपके पास एक सेपरेटली इसी पे हम डिस्कस कर लेंगे। अब उसके बाद लिखें एस कंपोनेंट ऑफ द S2 हार्ट साउंड, components of
कंपोनेंट्स ऑफ S2 हार्ट साउंड। अगर हम इसके कंपोनेंट की बात करें तो कितने कंपोनेंट्स हैं जी आपके पास S2 हार्ट साउंड के? दो ही हैं। फर्स्ट अस्कुलटेट A2 मतलब के एयोटिक जो आपके पास है, फर्स्ट अस्कुलटेट टू A2। A2 का मतलब देखें, 2 यहाँ पे इसलिए है ना कि ये S2 की बात कर रहे हैं, तो आप S2 में एयोटिक वाल और पल्मोनी वाल है, इसलिए फर्स्ट अस्कुलटेट टू एयोटिक वाल एट जनाब अली एयोटिक एरिया। नेक्स्ट देन आपके पास क्या है, देन अस्कुलटेट एट, हाँ जी, देन अस्कुलटेट टू P2। तो ये आपने पॉइंट इसका याद रखना है, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद नेक्स्ट आगे बात कर लेते हैं जी। हमारे पास क्या है, S2 हार्ट साउंड्स विल अस्कुलटेट इमीडिएटली। ये भी इंपॉर्टेंट है जी, इंपॉर्टेंट VIP इसको भी कर लें, ठीक है। तो इसमें बस ये आपने पॉइंट याद रखना है। तो फर्स्ट आप अस्कुलटेट करते हैं टू एयोटिक, देन आप अस्कुलटेट टू P2, ठीक है, पल्मोनी, ठीक है। P से ये आप लोगों को पता होना चाहिए, P2 का मतलब पल्मोनी और A2 का मतलब एयोटिक। अच्छा, फिर यहाँ पे जनाब अली क्या है, S2 हार्ट साउंड विल अस्कुलटेट, S2 हार्ट साउंड S2 हार्ट साउंड will auscultate with S2 heart sound will auscultate immediately after carotid impulse field, after carotid impulse फील। जैसे ही आपने करोटिड इंपल्स को जनाबली फील किया बाय थंब, उसी के साथ ही आप अस्कुलटेशन के थ्रू स्टेथो के साथ आप क्या सुन सकते हैं, हार्ट साउंड। लेकिन S1 में क्या था, S1 में पहले आपके पास S1 हार्ट साउंड आप सुनते थे, ठीक है, फिर आप करोटिड इंपल्स को सुनते थे, ऐसे ही है ना। लेकिन इसमें आप पहले क्या, S2 हार्ट साउंड विल अस्कुलटेट इमीडिएटली आफ्टर द करोटिड इंपल्स फील, ठीक है। तो ये पॉइंट इसमें आपने याद रखना है। लिखिए अबनॉर्मेलिटीज ऑफ द S2 हार्ट साउंड्स। ये क्लियर हो गई हैं पॉइंट्स? हाँ जी, MCQs के हिसाब से 2 पॉइंट्स मैंने यहाँ पे आपको बता दिए, बाकी मेडिकल में क्लिनिकल हॉस्पिटल के लिए आप लोगों को सारे के सारे पॉइंट्स क्लियर होने चाहिए। एनी क्वेश्चन प्लीज, एनी क्वेश्चन? Clear, ये sir. आपके पास ओके। उसके बाद आप लोग लिखें अबनॉर्मेलिटीज की बात कर लेते हैं जी। अबनॉर्मेलिटीज नंबर 2 पे आपके पास है जी अबनॉर्मेलिटीज। अगर अबनॉर्मेलिटीज की बात करें, अबनॉर्मेलिटीज ऑफ S2 हार्ट साउंड। अब S2 हार्ट साउंड्स के अगर कंपोनेंट को रिकॉल करें तो A2 है और P2 है, ऐसे ही है। तो सबसे पहले हम देखेंगे अबनॉर्मेलिटीज ऑफ A2। हाँ जी, अबनॉर्मेलिटी ऑफ A2 की जनाब वाली बात करते हैं, ठीक है। A2 में आपके पास A2 कैन बी सॉफ्ट, कैन बी लाउड। A2 कैन बी जनाब वाली ये सॉफ्ट, ये आपके पास सॉफ्ट हो सकती है, और ये आपके पास क्या हो सकती है, LOUD लाउड, ठीक है। तो ये आपके पास क्या हो सकती है, लाउड। ये पॉइंट आपने याद रखना है। अच्छा, लाउड में और इसमें अब इनके लिखे डिफरेंशियल डायग्नोस, वो कहेंगे ना पेशेंट हैविंग एस सॉफ्ट A2। अगर आपके पास लिखा हो ना फाइल पे, याद रखिएगा ये बात में इंपॉर्टेंट, ये रिपोर्ट पे आ जाए कि भाई पेशेंट हैविंग सॉफ्ट A2। अब इसका मतलब क्या हो सकता है, अब इसके डिफरेंशियल डायग्नोसिस है ना यार, इसके अपने अपने डिफरेंशियल डीन के बारे में आप सोचेंगे कि यार ये जो आपके पास एयोटिक वॉल है, इसमें जो S2 साउंड है ये आपके पास कम मतलब सुनाई दे रहा है, इसकी वजह क्या है, इस कुछ रीजंस हो सकती है ना। तो अब इसमें हमारे पास क्या हो सकता है, तो लिख लें आपके पास डिफरेंशियल एयोटिक स्टेनोसिस, सॉफ्ट में लिखें एयोटिक स्टेनोसिस, एक बात। फिर दूसरी बात लिखें जी जनाब अली इसमें हुक्म हाइपरट्रोफिक ऑब्स्ट्रक्टिव, हाँ जी,
हुक्म, कार्डियो मायोपैथी, ऐसे ही है ना। हाँ, अभी मैं थोड़ी देर तक इसके बारे में आपको बताता हूँ, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद जना ये, अच्छा ये एमसीक्यूज के लिए यार इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इनके बारे में आप सोचें, और इसका तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना। अच्छा, फिर उसके बाद आपके साथ क्या है जी, एयोर्टिक रिगर्जिटेशन। एयोर्टिक रिगर्जिटेशन तो पता ये चला कि भाई इनके बारे में आपने सोचना होता है। फिर उसके बाद अगर किसी का लोड है, मतलब पेशेंट हैविंग लोड जनाब जी आपके पास A2, अगर A2 लोड है तो फिर उसमें जो डिफरेंशियल डायग्नोसिस है फिर वो आपके पास क्या होंगे। तो आप लोग लिखे इसमें जनाब अली हाइपरट्रोफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथीज, इसमें लिखे सिस्टोलिक बीपी इंक्रीज इन अयोटा, या सिस्टेमिक हाइपरटेंशन। भाई सिस्टेमिक हाइपरटेंशन की वजह से आप लोगों को क्या मिल सकता है, S2 मतलब के लोअर, क्योंकि जब एयोटा में प्रेशर ज्यादा होगा, मैं अच्छा मुझे यार ये आपने मुझे बताना है, देखें दिस इज अ सिंपल 4 चैम्बर ह्यूमन हार्ट, ठीक है। मेरा आपसे ये क्वेश्चन है ना, मुझे आप ही बताएंगे। देखें हम बात किसकी कर रहे हैं, एयोटिक वाल की, ऐसे ही है ना, एयोटिक वाल की हम बात कर रहे हैं, यहां से आपके पास एयोटा है। मेरा ये क्वेश्चन है, देखिए यार मैंने कहा कि एयोटिक स्टेनोसिस, जब इस वाल की ये वाल नैरो होगा, मुझे आपने ये बताना है क्या लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड आपके पास एयोटा में जाएगा। जी नो डॉक्टर सर। साहब, नो, जब नहीं जाएगा तो इसका जब कोई बैकफ्लो का प्रेशर होगा वॉल के ऊपर, नो, जब बैकफ्लो का प्रेशर नहीं होगा तो वॉल क्या सही तरह से टाइटली क्लोज होगा, जब क्लोज नहीं होगा तो फिर मुझे ये बताएं साउंड आपको मिलेगा, नो नो, तो सॉफ्ट साउंड होगा। एक बात, फिर ये वाली बात, हुक्म। हुक्म के अंदर क्या होता है कि ये आपके पास जनाबेली क्या है, ये सेप्टम है, ऐसे ही है, ये क्या है, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम है। अगर इस इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम की जनाबेली आपके पास क्या हो जाती है, हाइपरट्रोफी, हाँ जी क्या हो जाती है, हाइपरट्रोफी, और हाइपरट्रोफी से आपके पास ये जो वॉल था, एयोटिक जो वॉल था, ये जनाबली क्या हो जाता है साथ में क्लोज। अब मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि ऊपर से तो ब्लड आएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में, जब आगे नहीं जाएगा, जब ब्लड आगे नहीं जाएगा तो यहाँ एयोटा में कोई प्रेशर पड़ेगा, नो सर। नो, जब एयोटा में प्रेशर नहीं पड़ेगा तो कोई बैक फ्लो होगा नो आपका, सर। तो वॉल आपके पास क्लोज होगा से, नो। नो, हुक्म के अंदर भी यही सिनेरियो, ठीक हो गया जी। अब एयोटिक रिगर्जिटेशन, अब जब ब्लड आपके पास यहां से जनाबेली, हाँ जी, एयोटिक रिगर्जिटेशन मोस्ट इंपोर्टेंट एमसीक्यूज के लिए आपने ये पॉइंट याद रखना है इसके साथ। अच्छा, एयोटिक रिगर्जिटेशन में क्या है, जब आपके पास ब्लड सारा बैक फ्लो मतलब चला जाएगा तो यहाँ पे प्रेशर आपका इसका नहीं पड़ेगा, जब प्रेशर नहीं पड़ेगा तो आपके पास एयोटिक वाल्व क्लोज नहीं होगा, तो जिसकी वजह से साउंड भी आपके पास है सॉफ्ट, लाउड नहीं होगा, साउंड क्या होगा, सॉफ्ट। अच्छा, सिस्टेमिक हाइपरटेंशन, अब मैं मेरा ये है यार डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं, एयोटा, एयोटा इज वन ऑफ द ग्रेटर आर्टरी, यस सर। जब आर्टरी के अंदर जनाब इसमें प्रेशर बहुत ज्यादा इंक्रीज होगा, ब्लड बहुत ज्यादा इंक्रीज होगा, तो वो एक प्रेशर डालेगा ना इस वाल पे, यस सर। जब इस वाल पे प्रेशर, अच्छा जब यहाँ से ब्लड आएगा, यहाँ पे प्रेशर बहुत ज्यादा, ये बैक फ्लो एक प्रेशर मारेगा वाल के ऊपर, इसको क्लोज करेगा, क्लोज करने से आपको क्या मिलेगा, लाउड साउंड मिलेगा। तो सिस्टेमिक हाइपरटेंशन के अंदर आपको क्या चीज मिलेगी, S2 लाउड हार्ट साउंड मिलेगा, ये पॉइंट आपने याद रखना है। नेक्स्ट लिखें आप लोग जनाबे अली, हाँ जी। अच्छा वैसे मैंने प्रेशर यहाँ पे कितना बताया था आपके पास, 120 था ना, 120 मिली, अगर किसी का मोर देन जनाब अली 170 180 हो जाए तो वो सिस्टेमिक हाइपरटेंशन है ना, तो इसकी वजह से आप लोगों को क्या मिलेगा फिर, अगर किसी की बहुत ज्यादा हाइपरटेंशन इंक्रीज होगी तो उसमें साउंड आपको कौन सा मिलेगा, हाँ जी साउंड आपको कौन सा मिलेगा बताए ना, S2 हाँ साउंड, और लाउड के लाउड मिलेगा। सो सेकंड इज आपके पास है जी P2, P2 कैन बी सॉफ्ट, कैन बी लाउड, कैन बी सॉफ्ट, और आपके पास ये आपके पास क्या हो सकता है जी, लाउड हो सकता है। तो ये दो ही पॉसिबिलिटी है। अब डिफरेंशियल डायग्नोस आपके पास अगर P2 की बात करें तो इसमें जनाब सॉफ्ट की पल्मोनी वाल स्टेनोसिस, पेशेंट हैविंग सॉफ्ट जनाबेली P2, तो उसका जो डिफरेंशियल डायग्नोस क्या है वो पल्मोनरी, हाँ जी वो आपके पास क्या है जी, पल्मोनरी जनाबेली वाल स्टेनोसिस, पल्मोनरी वाल स्टेनोसिस, ठीक है। और अगर आपके पास और दूसरा पल्मोनरी रिगर्जिटेशन,
पल्मोनरी रिगर्जिटेशन। ये आप लोगों को एक कंसेप्ट जो मैंने बता दिया है वही मेरे ख्याल में इनफ है। चले बात कर लेते हैं आगे इसकी भी। अब उसके बाद क्या जी, इसका पल्मोनरी हाइपरटेंशन, तो ये भी एमसीक्यूज है। अगर किसी में आपको जो P2 लोडली मिलेगा वो किस में मिलेगा, पल्मोनरी हाइपरटेंशन में। और पल्मोनरी हाइपरटेंशन किसको कहते हैं जी, हाँ जी, जब प्रेशर कितना हो, मोर देन 25 मिलीमीटर मर्करी कहाँ, पल्मोनरी ट्रंक में। ठीक होगा जी, ये क्लियर है? एनी यस सर, क्वेश्चन? क्लियर। अच्छा, ये बात याद रख लें कि पल्मोनरी वॉल की स्टेनोसिस के अंदर क्या सिनेरियो है। यहाँ पे आपके पास पल्मोनरी वॉल है, सपोज कर लें, या इसकी स्टेनोसिस है। जब आपके पास राइट वेंट्रिकल से ब्लड पल्मोनरी ट्रंक में नहीं जाएगा, तो जब इस पल्मोनरी ट्रंक में ब्लड नहीं होगा तो इसका ब्लैक फ्लो इस वॉल पे नहीं पड़ेगा, ये वॉल क्लोज नहीं होगा, इसकी वजह से आपको जो साउंड मिलेगा सॉफ्ट मिलेगा। यस सर। उसके बाद अगर हम बात करें जनाब लोड की, तो लोड में हमारे पास क्या, पल्मोनरी हाइपरटेंशन। जब यहाँ पे आपके पास प्रेशर मोर देन 25 mmHg होगा तो इसकी वजह से प्रेशर इस वाल के ऊपर ज्यादा पड़ेगा। जब वाल के ऊपर प्रेशर ज्यादा पड़ेगा तो ये आपको क्या मिलेगा, लोडली मिलेगा। तो ये तो पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है। अच्छा, फिर स्प्लिटिंग ऑफ S2 है। याद रखिए स्प्लिटिंग ऑफ S2 को हम सेपरेट करेंगे, उसमें कुछ उसके टाइप्स हैं, लेकिन ये लास्ट पे दोनों S1 और S2 के लिए एक लास्ट पे नोट लिखें और लिखें जी, S1 विल बी पल्पेटेड, S1 विल बी पल्पेटेड। ये आपके पास जनाबिल क्या होगा, पल्पेटेड बिफोर द कैरोटिड इंपल्स, बिफोर द carotid before the carotid impulse, before the carotid impulse जनाब अली, प्लस याद रखिएगा immediately प्लस immediately after carotid impulse, after carotid impulse, immediately after carotid impulse जनाबली will be, हाँ जी, आपके पास क्या होगा, will be S2 हार्ट साउंड। तो यही सारी सिनेरियो मैंने आपको पहले भी लिखवा दी है, अब यहाँ पे भी आप लोगों को पॉइंट क्लियर हो गया। सो दिस इज अबाउट S1 हार्ट साउंड एंड S2 हार्ट साउंड। नेक्स्ट आपके पास कौन सा जी, हाँ जी, नेक्स्ट आपके पास है S3 हार्ट साउंड। तो लिखें S3 हार्ट साउंड। ये क्लियर है जी, हाँ जी, एनी क्वेश्चन? यस ओके जी, क्लियर सर। ओके। नेक्स्ट उसमें उसके बाद लिखें आप लोग S3 हार्ट साउंड। नंबर थर्ड पे लिखें जी S3 हार्ट साउंड। S3 हार्ट साउंड कैन बी नॉर्मल, कैन बी अब नॉर्मल। और ये S3 हार्ट साउंड का सबसे पहला जो पॉइंट आपने याद रखना है वो क्या है, ये डायसिस्टोलिक फेज में आता है। क्या ख्याल है, किसमें, डायसिस्टोलिक फेज में। और ये तो मैंने आप लोगों को बताया भी था, डायसिस्टोल में आता है। ठीक है, अच्छा जी, लिखिए नंबर 1 पॉइंट इसका, नंबर 1 पॉइंट इसका क्या है जी, ये आपके पास लो पिच नाबेली आपके पास क्या है, एक हार्ट साउंड है, हार्ट साउंड है। पता है ये जो हार्ट साउंड अस्कुलटेट करते हैं, ये बड़े स्पेशलिस्ट कार्डियोलॉजिस्ट होते हैं, इसमें बड़े बड़े साल लगते हैं। ठीक है, आम एक मेडिकल MO HO इस तरह आप लोग, हाँ प्रैक्टिस तो जरूर होती है, आप लोग गुजारा करते हैं, लेकिन जो स्पेसिफिकली जो नॉर्मल अब नॉर्मल साउंड्स को सुनते हैं ना, ये कार्डियोलॉजिस्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स इसको मतलब के सुनते हैं। ठीक है, तो लो पिच हार्ट साउंड। उसके बाद नंबर 2 पे याद रखिए इसके बारे में, इसका पॉइंट याद रखें कि S3 हार्ट S3 प्रोड्यूस ड्यू टू स्ट्राइकिंग ऑफ ब्लड, ड्यू टू स्ट्राइकिंग ऑफ ब्लड विद, हाँ जी, विद द टाइट वॉल, विद द टाइट वॉल। अब टाइट वॉल का क्या मतलब है, अभी ये बताने लगा। विद द टाइट वॉल ऑफ वेंट्रिकल जनाबली ड्यूरिंग, हाँ जी, ये बात इंपॉर्टेंट है जी, VIP पॉइंट है, ये याद रखना है आप लोगों ने। S3 प्रोड्यूस ड्यू टू स्ट्राइकिंग ऑफ ब्लड विद द टाइट वॉल ऑफ द वेंट्रिकल ड्यूरिंग रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग, ड्यूरिंग रैपिड
वेंट्रिकुलर फिलिंग। अब मुझे ये बताएं ड्यूरिंग रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज में, याद रखिएगा आप लोगों ने एक बात कही थी आर्टेरियास की, जो आर्टेरिया से जो ब्लड आता है 60% रैपिड आता है, फिर 30% स्लो आता है और 10% आर्टेरिया से स्लो से आता था, ऐसे ही है ना। तो रैपिड आपके पास जो वेंट्रिकुलर फिलिंग है, इससे ब्लड जो आपके पास जब आर्टेरिया से आता है तो वो या कम से आपके पास जो मतलब कि जो नाभिक वेंट्रिकल्स लेफ्ट वेंट्रिकल राइट वेंट्रिकल उनकी वॉल से टकराता है, तो वहां पे आपको जो साउंड मिलता है वो आपके पास क्या है, S3 हार्ट साउंड। ठीक हो गया। उसके बाद यहाँ पे अब आपने जो पॉइंट इसका नेक्स्ट मेंशन करना है वो लिख लें जी। अच्छा, एक टाइट वाल है और एक स्टिफ वाल, ठीक है। टाइट और स्टिफ वाल अभी मैं इसके भी आप लोगों को बता देता हूँ। टाइट वाल में आपको आपके पास कौन सा मिलता है, S3 हार्ट साउंड। ठीक। अच्छा लिखे S3 हार्ट साउंड नॉर्मल इन द चिल्ड्रन। लिखे नॉर्मल कंडीशंस फॉर S3 हार्ट साउंड एंड abnormal कंडीशन फॉर S3 हार्ट साउंड। ये लिखे नॉर्मल, नंबर थर्ड पे कॉलम बना ले, नॉर्मल S3 हार्ट साउंड इन। अच्छा, abnormal S3 हार्ट साउंड इन। अब इनमें एमसीक्यू तो आप लोगों ने देखा यार, अगर कोई एक्सरसाइज करे तो उसमें क्या होगा, नॉर्मल के नॉर्मल, नॉर्मल नॉर्मल। एक्सरसाइज। अच्छा, फिर अगर कोई बंदा जनाब है जिसका हार्ट रेट इंक्रीज हो ड्यू टू सिंपैथेटिक डिस्चार्ज, इंक्रीज हार्ट रेट, हाँ जी, ड्यू टू सिंपैथेटिक डिस्चार्ज। या मुझे एक बात बताएं, सिंपैथेटिक डिस्चार्ज में जल्दी से मैं बताने लगा हूं। कैटेकोलोमाइंस अगर आपके पास एक्टिवेट करें बीटा 1 रिसेप्टर को, कंट्रैक्टिलिटी इंक्रीज होगी, कार्डियक आउटपुट इंक्रीज होगा। जब कार्डियक आउटपुट, जब आपके पास देखें, जब आपके पास कैटेकोलोमाइंस रिलीज होंगे, एपिनेफ्रिन ने एक्टिवेट किया बीटा 1 रिसेप्टर को, ठीक है, और पीछे से जनाब कंट्रैक्टिलिटी ऑफ द हार्ट क्या होगी, इंक्रीज होगी। जब इसमें आपके पास जब कंट्रैक्टिलिटी हार्ट की कार्डियक आउटपुट आपके पास क्या होगा, इंक्रीज होगा। अगर आप जब कार्डियक आउटपुट तब इंक्रीज होगा जब आपके पास वेंट्रिकल की जो फीलिंग है वो ज्यादा से ज्यादा होगी। जब वेंट्रिकल की फीलिंग ज्यादा से ज्यादा होगी तो ज्यादा से ज्यादा चांसेस है कि आपके पास वॉल ऑफ द वेंट्रिकल के साथ ज्यादा से ज्यादा ब्लड स्ट्राइक करे और चांसेस है कि S3 हार्ट साउंड आपके पास क्या हो, प्रोड्यूस। लेकिन ये आप लोगों ने याद रखना है। अच्छा, फिर उसके बाद अगर जना यंग अडल्ट में, ये बुक ने मेंशन किया हुआ है, यंग अडल्ट में क्योंकि उनके उसके हिसाब के काम है, ठीक है। फिर उसके बाद जनाब प्रेगनेंसी में, फिर आपके पास जनाब चिल्ड्रन में, क्या ख्याल है, बच्चों Yes, में। फिर आपके पास जनाब इसमें एथलीट्स में, ठीक है। तो ये आपने पॉइंट याद रखना है। अच्छा, तो ये नॉर्मल हार्ट साउंड में, ठीक है। अच्छा, इवन देन स्ट्रेस के अंदर भी आपके पास सिंपैथेटिक डिस्चार्ज होता है, तो उसमें भी आप लोगों को ये पॉइंट थोड़ा सा पता होना चाहिए, तो भाई कोई स्ट्रेस वगैरह तो नहीं है, S3 हार्ट साउंड आपको वहां पे, ठीक है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं जी आगे। अब नॉर्मल के अंदर, अब नॉर्मल में हमारे पास क्या क्या सिनेरियोज है। S3 हार्ट साउंड नॉर्मल इन द चिल्ड्रन, ये पॉइंट आपने याद रखना है। अच्छा, उसके बाद अब नॉर्मल S3 हार्ट साउंड, अब नॉर्मल S3 हार्ट साउंड में आपके पास क्या है जी, फर्स्ट साइन ऑफ वॉल्यूम ओवरलोड। हाँ जी, इसमें ना, अच्छा इसमें आपने याद रखना है, देखें इसमें फर्स्ट साइन इज अ वॉल्यूम ओवरलोड। इसमें फर्स्ट साइन जो है ना आपके पास वो वॉल्यूम ओवरलोड होगा, ठीक है। और वॉल्यूम ओवरलोड मतलब कि मे बी अगर कोई पेशेंट आपके पास वार्ड में है तो आपने उसको आईवी फ्लूइड वगैरह मतलब बहुत ज्यादा लगा दिया या ब्लड ट्रांसफ्यूजन कर रहे हैं तो उसकी वजह से ब्लड बहुत ज्यादा है, तो वो आपके पास मतलब कि हो सकता है फर्स्ट साइन इज अ वॉल्यूम ओवरलोड, ठीक है। अच्छा, फिर जब आपके पास वॉल्यूम ओवरलोड की हम बात करें तो याद रखें वॉल्यूम ओवरलोड, और देन याद रखिएगा इसके बाद फर्स्ट के बाद याद रखें सेकंड साइन। अगर किसी ने वॉल्यूम ओवरलोड होने पे, याद रखिएगा, अगर किसी ने वॉल्यूम ओवरलोड होने पे S3 हार्ट साउंड को मिस कर दिया, देन सेकंड साइन विल बी, सेकंड साइन आपके पास जो होगा वो आपके पास क्या होगा, अब नॉर्मल, हाँ जी,
इसमें लिखें जी सेकंड जो आपके पास साइन होगा वो इंक्रीज जेवीपी, जेवीपी जुगुलर वीनस प्रेशर। फिर अगर आपने जुगुलर वीनस प्रेशर को भी ना मतलब के पिक किया तो फिर आपके पास पल्मोनरी एडिमा, फिर पल्मोनरी जनाब अली पल्मोनरी एडिमा, फिर उसके बाद पल्मोनरी एडिमा को अगर आपने मिस कर दिया तो आपके पास पिडल एडिमा, फिर आपके पास क्या होगा जी पिडल एडिमा। तो ये आपने पॉइंट इसके कुछ याद रखने हैं। देखें जी आपके पास इसमें सिनेरियो क्या है, ये सुन ले वो जी वॉल्यूम ओवरलोड के साइन होंगे ना ये सर सारे। जी जी सारे वॉल्यूम देखें हुआ क्या ना, फॉर एग्जांपल पेशेंट था, अब नॉर्मल S3 हार्ट साउंड ऐसे आ सकता है ना, आपके पास पेशेंट था, पेशेंट ओपीडी में था या वार्ड में था, आपने जनाब अली क्या किया, उसको आईवी फ्लूइड या ब्लड ट्रांसफ्यूजन करवाई जिससे उसका मतलब वॉल्यूम ओवरलोड हुआ। वॉल्यूम ओवरलोड होने से जो फर्स्ट साइन इज अ सॉरी ड्यू टू वॉल्यूम ओवरलोड, ड्यू टू वॉल्यूम ओवरलोड फर्स्ट साइन क्या होगा, फर्स्ट साइन इज S3 हार्ट साउंड। भाई फर्स्ट साइन क्या होगा, S3 हार्ट साउंड होगा। अगर फर्स्ट साइन S3 हार्ट साउंड आपने मिस कर दिया तो फिर आपको क्या मिलेगी, जुगुलर वीनस प्रेशर। अगर जुगुलर वीनस प्रेशर में आपने मिस कर दी पल्मोनरी एडिमा मिलेगा, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ मिलेगी। फिर अगर आपने ये मिस कर दी तो पीडल एडिमा मिलेगा। ये एनी क्वेश्चन प्लीज एनी देखे ना यार, अगर किसी को वॉल्यूम ओवरलोड हुआ तो उसमें आपके पास क्या फर्स्ट साइन S3 हार्ट साउंड है, फिर आपके पास अगर उसने उसको आपने मिस कर दिया ऑन अस्कल्टेशन फिर आपके पास इंक्रीज जेवीपी आपको मिलेगी। फिर अगर आपने ये मिस कर दी पल्मोनरी एडिमा, ये मिस कर दिया पीडल एडिमा, ये आपके पास सारे के सारे स्टेप्स होंगे। ठीक है, तो ये आपने पॉइंट याद। अच्छा इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज आपने याद रखनी है, आपके पास ना अब नॉर्मल S3 हार्ट साउंड के लिए एक और याद रखें, डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी लिखें, डायलेटेड कार्डियो मायोपैथी। अच्छा यार ये एमसीक्यूज के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये बाद में ना कहिएगा, ये एमसीक्यूज के लिए इंपॉर्टेंट। S3 हार्ट साउंड्स विल बी अस्कल्टेड इन डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी। और डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी में जब आप एक्सरे करते हैं तो ब्लोनिंग ऑफ द हार्ट आपको मिलती है और वेंट्रिकल बियॉन्ड द लिमिट आपके पास क्या कर देते हैं, डायलेट कर देते हैं। जब वेंट्रिकल बियॉन्ड द, अच्छा यार इसमें ये देखें, मुझे एक बात बताएं, देखें इसका ऐसे है ना सिनेरियो, फॉर एग्जांपल दिस इज अ सिंपल चैम्बर ह्यूमन हार्ट, फोर चैम्बर ह्यूमन हार्ट, ठीक है। आपके पास भाई ये जो वेंट्रिकल्स है इन्होंने डायलेट कर लिया, ठीक है। अब जब ये डायलेट कर गए हैं, सुन ले मेरी बात सुने प्लीज, जब ये वेंट्रिकल फॉर एग्जांपल लेफ्ट वेंट्रिकल है, ये राइट वेंट्रिकल है, ठीक है। ब्लड आपके पास लेफ्ट एट्रियम से जनाब अली कहां पे, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड आएगा, राइट एट्रियम से जनाब राइट वेंट्रिकल में ब्लड आएगा। आप मुझे ये बताएं कि भाई जब ये वेंट्रिकल्स आपके पास बियॉन्ड द लिमिट डायलेटेड है, क्या ये यहां से ब्लड को इजेक्ट करेंगे? नो सर। नो, जब ये ब्लड को इजेक्ट नहीं करेंगे तो ऊपर वाला फिर ब्लड रुकेगा, वो तो Yes. ब्लड आता रहेगा ना। उस ब्लड का इस ब्लड के साथ कोई प्रेशर होगा एक तरह से, मतलब क्या Yes, sir. कि ऑलरेडी ये टाइट है, ऑलरेडी ये क्या है एक तरह से टाइट। तो भाई यहाँ पे फिर टाइट वेंट्रिकल्स की वॉल्स पे प्रेशर पड़ेगा ना, तो इसकी प्रेशर से वॉल के ऊपर प्रेशर पड़ने से कौन सा साउंड आएगा, S3 हार्ट साउंड। और ये आपके पास किसमें, डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी, और ये एमसीक्यूज है, ठीक हो गया, ये पॉइंट आपने याद रखना। ओके नेक्स्ट, अगर किसी को अच्छा हाइपरथायराइडिज्म के अंदर सर जब ये ज़्यादा डायलेट हो जाएगा तो वहाँ पे ब्लड की एक तरह का पूल बन जाएगा, तो जी। ऊपर से जब ब्लड आएगा तो ब्लड में जब एंटर होगा तो उससे साउंड प्रोड्यूस होगा। हाँ बिल्कुल डेफिनेटली वो जी। ये कोशिश करेगा कि यार ब्लड क्यों नहीं जा रहा, फिर एक प्रेशर पड़ेगा ना, प्रेशर जब पड़ेगा उस प्रेशर की जो आवाज होगी आपको S3 की फॉर्म में मिलेगी, ठीक ठीक होगा। सर। अच्छा एक और लिखें जी, बुक में मेंशन है थायरोटॉक्सिकोसिस। थायरोटॉक्सिकोसिस का मतलब आपके पास क्या है, इंक्रीज T3 एंड T4, मतलब क्या, हाइपरथायराइडिज्म, ऐसे ही है ना। यस सर। हाइपरथायराइडिज्म, ये भी आपने पॉइंट याद रखना, ठीक है, हाइपरथायराइडिज्म। अच्छा हाइपरथायराइडिज्म के साथ साथ आप लोग लिखें कंजेस्टिव हार्ट फेलियर, कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर। और कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर के अंदर क्या होता है, आप लोगों को पता है हार्ट काम नहीं प्रॉपर कर रहा होता है, जब हार्ट प्रॉपर वेंट्रिकल्स काम नहीं कर रहे होते, मतलब वेंट्रिकल ब्लड को बाहर इजेक्ट नहीं कर रहे होते, तो ऊपर से मतलब प्रेशर आ रहा होता है, जब प्रेशर पड़ेगा तो उसकी वजह से भी S3 हार्ट साउंड आपको मिलेगा। और यहाँ पे याद रखिए कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर के अंदर इसका जो काज है वो वेट बेरी बेरी है, और इसमें वेट बेरी बेरी हमने डिस्कस किया था बायोकेमिस्ट्री के अंदर, जनाब अली आपके पास क्या विटामिन बी की डेफिशिएंसी है, ये ऐसे ही है ना भाई, ये साथ लिख लीजिएगा, कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर में आपने वेट बेरी बेरी,
और कास और वेट बेरी का जो कास वो किसमें थी, विटामिन बी की डेफिशिएंसी। इन बायोकेमिस्ट्री आप लोगों ने ये डिस्कस कर लिया था। उसके बाद अनीमिया, इवन देन अनीमिया की अगर बात करें ना तो अनीमिया भी आप लोग इसमें लिख सकते हैं, ठीक है। ये सारे के सारे इसके डिफरेंशियल डायग्नोज हैं, ठीक है। S3 अबनॉर्मल, S3 हार्ट साउंड के अंदर आपने वॉल्यूम ओवरलोड पहले मैंने बताया, नंबर 1 वॉल्यूम ओवरलोड, नंबर 2 डायलेटिक कार्डियोमायोपैथी, नंबर 3 हाइपरथायराइडिज्म जो कि हाइपोथायरॉक्सिस या फिर आपके पास CCF या फिर अनीमिया, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्या है जी, सो दिस इज ऑल अबाउट S3 हार्ट साउंड। लास्ट पे आपके पास सिर्फ एक हार्ट साउंड बाकी है, उसका हेडिंग थे S4 हार्ट साउंड। S4 हार्ट साउंड जी, तो लास्ट पे आप लोग लिखे नंबर 4 S4 हार्ट साउंड। S4 हार्ट साउंड ऑलवेज पैथोलॉजिकल साउंड। ये पॉइंट आपने याद रखना है, ऑलवेज पैथोलॉजिकल। मैंने पहले आपको मैंने आर्टीरियल सिस्टोल के साथ मैंने बताया था, अगर आप लोगों को याद हो, वहां पे भी आर्टीरियल क्लिक आपके पास होती है। अच्छा यार रखिए, इसमें आर्टीरियल क्लिक होती है जिसको अबनॉर्मल आर्टीरियल सिस्टोल लिखे हैं। इसमें क्या होता है, नंबर 1 पॉइंट लिखे हैं, अबनॉर्मल आर्टीरियल सिस्टोल, abnormal arterial systole against regurgitation, blood from हाँ जी वेंट्रिकल। अब इसकी मैं बात करने लगा, ठीक है। तो भाई abnormal arterial systole का दूसरा नाम भी लिख ले साथ में बुक ने, जो आर्टीरियल क्लिक। क्या इसका मतलब, आर्टीरियल जनाबे आपके पास एक तरह से किक, ठीक है, आर्टीरियल किक। तो ये आपने पॉइंट बुक में लिखा, अबनॉर्मल आर्टीरियल सिस्टोल को क्या कहते हैं आपके पास है, हाँ जी। वैसे आर्टीरियल सिस्टोल से कितने % ब्लड आ रहा था, 10%। तो ये भी आपने पॉइंट याद रखना। अच्छा, इसमें लिखा ये भी डायसिस्टोलिक फेज में आता है, ये भी जो आपके पास है ये किस में आता है, सिस्टोलिक फेज में। अच्छा, लेकिन लेट आर्टीरियल सिस्टोल का दूसरा नाम क्या था, लेट डायसिस्टोल। हाँ जी, ये पॉइंट था सर, अगर आर्टेरियल सिस्टोल मतलब अब नॉर्मल हो जाता है फिर उसको आर्टेरियल किक बोलते हैं ना। हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। हाँ, तो अब जनाब आर्टीरियल डायसिस्टोल बात, और ये इसको लेट डायसिस्टोल भी कहते थे, हमने ये बात की थी। अच्छा यार, इसमें आपके पास क्या है, इसमें अच्छा जी, अब होता वाला क्या है ये देखें, दिस इज अ सिंपल फोर्चम है ह्यूमन हार्ट फॉर एग्जांपल, ठीक है। और यहाँ पे आपके पास क्या है, हाँ जी, इसमें जनाब अली, हाँ जी, एओर्टिक वाल, यहाँ से आपके पास एओर्टा है, ठीक हो गया जी। और जब आपके पास ये जो मतलब कि हुक्म इसके अंदर एक मतलब कि अच्छा हाइपरट्रोफी ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी, अभी मैं उसकी बात करूंगा, ठीक। जरा इसमें लिखें जी, आपके पास इसमें क्या है, लो पिच साउंड है, ये लो पिच जनाबेली साउंड है, लो पिच साउंड है, ठीक हो गया जी। अच्छा देखिए, S4 हार्ट साउंड जो है ये प्रोड्यूस ड्यू टू स्ट्राइकिंग ऑफ ब्लड विद स्टिफ वेंट्रिकल, ठीक है ना। वो हमने क्या पढ़ा था, S3 विद टाइट वेंट्रिकल, इसमें क्या हमारे पास है, विद स्टिफ वॉल्स ऑफ द वेंट्रिकल ड्यूरिंग आर्टीरियल सिस्टोल। यार ये एक दफा सुन लें, S4 हार्ट साउंड प्रोड्यूस ड्यूरिंग स्ट्राइकिंग ऑफ ब्लड विद स्टिफ वेंट्रिकल और आपके पास मतलब इसमें क्या होता है, आर्टीरियल सिस्टोल। अच्छा जी, अब बात कर लेते हैं नॉर्मल इन द ओल्डर अडल्ट। ये तो बुक ने लिखा हुआ, ये लिख ले जरा, नॉर्मल इन एल्डरली। भाई एल्डरली के अंदर ये कहा भी जाता है कि ये नॉर्मल है, इसलिए एल्डरली के अंदर, क्योंकि जो आर्टरीज है, जो वेसल्स है, जो आपके पास वॉल्स है ना वेंट्रिकल, वो आपके पास क्या हो जाती है, स्टिफ हो जाती हैं। इस वजह से हमें ये कहा जाता है कि आपके पास क्या है, ये नॉर्मली भी होता है।
तो ये मैंने इसलिए आप लोग को बताया था एक दिन के आर्टीरियल सिस्टोल कैन लीड टू नॉर्मल प्रोड्यूस ऑफ द S4 हार्ट साउंड बट इन एल्डरली। ठीक हो गया जी, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। उसके बाद लिखे जी बेस्ट हेयर S4 हार्ट साउंड बेस्ट, हाँ जी हेयर इसको सही तरह से सुना जाता है बेस्ट हेयर जनाबे अली एट एपिक्स एट, हाँ जी एट एपिक्स, एपिक्स पे इसको बेस्ट सुना जाता है विद पेशेंट इन लेफ्ट जनाबे अली विद पेशेंट इन लेफ्ट लेटरल लेटरल डिक्यूबिटस डिक्यूबिटस, ठीक हो गया जी पोजीशन, डिक्यूबिटस पोजीशन। तो ये आप लोगों ने पॉइंट इसका याद रखना है कि S4 हार्ट साउंड जनाबली आपके पास क्या है बेस्ट, इसको मतलब कि सुनाई देता है कहां पे एट एपिक्स विद द पेशेंट इन द लेफ्ट लेटरल डिक्यूबिटस पोजीशन। तो ये आप लोगों को इसका पॉइंट पता होना चाहिए। अच्छा जी S4 हार्ट साउंड के बारे में जो चीजें आपने याद रखनी है ना वो क्या है abnormal abnormal arterial systole against regurgitation blood from ventricle। ये मैं आपको समझाने लगा हूं, इसको जरा समझ लें। मतलब क्या कि यहाँ पे जनाब अली ये आपके पास इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम है, अगर यहाँ पे इसकी क्या आपके पास हो जाती है हाइपरट्रोफी, क्या हो जाती है जी हाइपरट्रोफी, तो इसको आप लोग क्या कहते हैं हुक्म, इसको क्या कहते हैं जी हुक्म। अब हुक्म की वजह से मुझे एक बात बताएं, अगर लेफ्ट एट्रियम से ब्लड आपके पास आता है जनाब अली लेफ्ट वेंट्रिकल में और ये जब ब्लड आएगा तो मुझे एक बात बताएं जब इसमें जो आपके पास एओर्टिक वॉल है जब ब्लड, मेरी बात सुन लीजिए, जब जनाब ब्लड आगे नहीं जाएगा एओर्टा में तो ब्लड यहाँ पे स्टे करेगा ना, Yes, एक sir. टाइम आएगा कि ये जो माइट्रो है यहाँ से रिगर्जिटेशन होगी ना। Yes, sir. हाँ जी एक टाइम आ भाई यहाँ पे अगर किसी को हुक्म है, हुक्म के अंदर जनाब यहाँ पे आपके पास क्या हुई है हाइपरट्रोफी, उसने साथ में क्लोज कर लिया एओर्टिक वाल को, तो यहाँ पे जब ब्लड आएगा ब्लड आगे नहीं जाएगा तो ये बैक फ्लो होगा, बैक फ्लो से आपके पास माइट्रल रिगर्जिटेशन होगी ना। Yes, sir. अब इस रिगर्जिटेशन लेकिन लेफ्ट एट्रियम तो ब्लड आगे भेजेगा ना अपना जो कि पल्मोनी वेन से आ रहा है ऊपर से, या ये तो इसको अपने पुश करेगा। Yes, sir. जब लेफ्ट एट्रियम अपने नॉर्मल ब्लड को पुश करेगा अगेंस्ट रिगर्जिटेटेड ब्लड तो इससे एक साउंड प्रोड्यूस होगा ना। Yes, sir. हाँ जी तो पता चला कि अब नॉर्मली आर्टेरिया क्या करें किक कर रहे हैं किसको Yes, sir. ब्लड को, ऐसे अगेंस्ट रिगर्जिटेटेड ब्लड। मेरी बात समझे, अगर किसी को डायलेटेड, अगर किसी को हुक्म है उसकी वजह से आपके पास रिगर्जिटेशन होगी मैट्रिवा की, ठीक हो गया मेरी बात सुन। अब ब्लड आपके पास आगे तो जा नहीं रहा वो टाइम, लेफ्ट एट्रियम का ब्लड इसमें आएगा, जब लेफ्ट एट्रियम का ब्लड प्रेशर लगाएगा अगेंस्ट रिगर्जिटेटेड ब्लड तो वो आपके पास एक मतलब कि किक लग रही है, उसकी वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होगा वो कौन सा होगा, हाँ जी बताए ना, ये S4 हार्ट साउंड। सो ये आपने पॉइंट याद रखने हैं। दिस इज ऑल अबाउट हार्ट साउंड, this is all about auscultation of the heart. Thanks for your attention, for your listening. Lecture dismissed till tomorrow.